अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। इंशाल्लाह अल्लाह ताला के यहाँ उम्मीद है कि इंशाल्लाह 1 से 2 दिनों में इंशाल्लाह हम बुनीर से फारग होकर मुजफ्फरगढ़ जलालपुर में इंशाल्लाह जो पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग का शोबा खिदमत खलक पहले दिन से अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ रिलीफ का काम कर रहा है और बिलाशुबा सैकड़ों घरों तक पहुँच चुका है, जिन्हें रेस्क्यू कर चुका है। इंशाल्लाह उम्मीद है कि उसके बाद हमारा काफ़ा इंशाल्लाह उधर को चलेगा और ऐसे ही इंशाल्लाह वहाँ भी खैमे बस्तियाँ लग चुकी हैं और कश्ती है और रेस्क्यू साजो सामान पहुँच रहा है। इंशाल्लाह मिलजुल कर उधर भी इंशाल्लाह हम बस्तियाँ आबाद करेंगे इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम।